बाबू भैया आडा पर आ जाओ। चंपा, मैं बाजार से दवाई लाने जा रहा हूँ। रुको, मैं दवाई बनाती हूँ। हमारे घर पर हमारी माँ इसी तरह दवाई बनाती थी। इस दवाई से सारे कीड़े मर जाते हैं। आजकल दुकान की दवाइयाँ महंगा हो गई है। दवाई बनकर तैयार है, ये लो। ये चुड़ैल घर से बाहर नहीं जाने देती है।